Bismillahirrahmanirrahim. I am very grateful to the speakers. They have made excellent presentations, and I made the comments at the end of my talk. And more so, I am grateful to the organizers, Asif Saab and Asif Saab, for inviting us here to Gujranwala. It's always a pleasure for me to come here. And especially, hats off to the audience. Who have been made to sit here all day long. So really, you've done a good job. May a round of applause for them. While making the talk, each of the speakers spoke about lifestyle change. And everyone said that the lifestyle need to be changed. What is lifestyle? One of the speakers said that it is more the environment or the behaviors that matter rather than the genes. And this is true for almost all diseases except for very few genetic diseases. And Aziz Saab ne kaha ki obesity bad rahi hai. Teen bimariyan jo hain dunya mein wo badi badi jo hain wo bad rahi hain. Ek obesity, dusri diabetes aur तीसरा न्यूरोडिजेनरेटिव या न्यूरोकॉग्निटिव डिक्लाइन, ये बहुत बढ़ रहे हैं. दे आर गोइंग टू बी द लीडिंग कॉज ऑफ डेथ इन फ्यूचर. हार्ट डिजीज, स्ट्रोक, पल्मोनरी डिजीजेज एंड कैंसर्स, दे आर कमिंग डाउन फॉर लास्ट टू डेकेड्स एंड एवरी ईयर देयर प्रेवलेंस एंड इंसिडेंस इज डिक्लाइनिंग एंड द मोर्टेलिटी इज डिक्लाइनिंग. बट इन तीन बीमारियों में कोई डिक्लाइन नहीं. Only changing over there, stuck over here, so I'll keep looking back, don't mind that. So, what is the purpose of health care? Is to enhance well-being. Hum ab health se zyada well-being ki baat karte hain. Well-being includes your social health, your financial health, your physical health. Sir, your team has done a marvelous job. The credit goes to the team leader, Iqbal Jogar sir. Excellent. Abdul Chaudhry sir, bhi aaj audience mein, I am so grateful. So, hamare chief guest kahan pahunche? Chief guest sir, about 15-20 minutes. Oh, then I have 15 minutes. Aap sir, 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 so everybody is talking about well-being. So we are here to enhance or improve the well-being. So it's not mere absence of disease, jaise WHO kehta hai. What does the physician do? Yahan pe bahut sari baat hui ki ye dawai deni chahiye, wo dawai deni chahiye. To physician ka kaam hai to assist the patient. The right to decide is of the patient or the person who has come to you. So, aapne usko assist karna hai in making choices. This is an important task of the physician. You are there to assist the person or the patient in making rightful choices. Usko inform karna hai. It's a very difficult task. It requires patience. Shayad Fawad sahab ne kaha ki ye mushkil hota hai. और बाहर बहुत लोग खड़े होते हैं और टाइम इतना नहीं होता, लेकिन वो लोग इसीलिए खड़े होते हैं कि वो असिस्टेड होते हैं और वो वेट भी इसीलिए करते हैं अजीज साहब के मिलने के बाद कई कई दिन, क्योंकि उनको जो इत्मीनान और वेलबींग इनके पास जाने से मिलती है, वो कहीं और जाने से नहीं मिलती. सो जस्ट बिकॉज ही सी मोर नंबर ऑफ पेशेंट डज नॉट मीन दैट ही इज नॉट गिविंग देम प्रॉपर अटेंशन. मे बी इज गिविंग देम better attention and in lesser time. अभी हमने पाकिस्तान सोसाइटी ऑफ इंटरनल मेडिसिन के ऊपर एक कॉन्फ्रेंस की थी इन मार्च दिस ईयर इन लाहौर. सो व्हेन वी हैव आवर नेक्स्ट कॉन्फ्रेंस इट विल बी इन इस्लामाबाद. द डेट्स आर 26, 27, 28 अप्रैल 2024. सो यू आर ऑल वेलकम. अगर आप आना चाहेंगे और आप
वहाँ पर आपको हम फ्री रजिस्टर करेंगे एंड ऑल द पीजीआर ऑफ गुजरावाला मेडिकल कॉलेज टीचिंग हॉस्पिटल जो दोनों हैं दे विल ऑल्सो बी एंटाइटल टू फ्री अकोमोडेशन सर इन इस्लामाबाद. अफजल चौधरी साहब का यहाँ आना इतना हमारे लिए है गुजरात के लिए भी यही चीज़ होगी सर और वो वहाँ पे वो फारूक साहब भी हैं जो आपके प्रिंसिपल. सो वो कॉन्फ्रेंस में ये एक लेक्चर हुआ जिसमें उन्होंने बताया कि मैनी कैनेडियंस यंग पीपल हु आर नॉट सिक अदरवाइज आर चूजिंग टू डाई. And I was so upset about it. और वो जो खातून थी वो कैनेडा में प्रैक्टिस करती थी. सो एज अ फिजिशियन यू आर देयर टू असिस्ट पेशेंट टू मेक डेथ चॉइस. 18 साल 20 साल 30 साल के लोग आर सिलेक्टिंग टू डाई इन कैनेडा क्योंकि वहाँ पे असिस्टेड सुसाइड लीगल है. सो हमारे तो हम सोच भी नहीं सकते इसके बारे में हालांकि इसके कई फवायद भी हैं सर्टन सर्कमस्टेंसेज एंड आई फुली एंडोर्स यूथनेजिया इन प्रॉपर सर्कमस्टेंसेज. उसका जो भी तरीकाकार है वो होना चाहिए लेकिन वहाँ पर पीपल आर चूजिंग टू डाई एट अ यंगर एज एंड पीपल आर चूजिंग टू डाई इन मिडल एजेस के लिए हमने अपना काम कर लिया जो दुनिया में करना था अब हमारा जाने का वक्त. So one of the things is if you want to live healthy, one thing is longevity. कि फिर आपकी उम्र लंबी होती है और आप healthier होते हैं. तो इस वक्त जो गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में एक ही फैमिली में जितनी जनरेशन है वो 6 है. ये वो उनकी तस्वीर है और जो एल्डेस्ट है वो 90s में है और जो यंगेस्ट है वो फ्यू डेज का बेबी है. तो 6 जनरेशन गिनीज बुक में है कि इन वन हिस्ट्री देर वॉज फैमिली इन देर देर वर 7 जनरेशन लिविंग इन द सेम. हमारे 4 मैक्सिमम होती हैं हमारे मुल्क में या 5 कहीं होगी बट 4 और 5 6 आई हैव नॉट हर्ड इन पाकिस्तान. सो लॉन्जेविटी इज नॉट नेसेसरली गुड लेकिन इट इज़ वन ऑफ द थिंग्स. तो आप जब चॉइसेस बनाते हैं लाइफ स्टाइल मेडिसिन में एक मकसद होता है कि आप हेल्थफुल लिविंग करें. तो वो कैसे अचीव किया जा सकता है. एक बड़ा ही इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट दिया तारिक वसीम ने एंड ही हैज़ बिकम एन एम्बेसडर ऑफ कार्डियोवैस्कुलर हेल्थ. इन्होंने एक बात की प्राइमरी प्रिवेंशन और प्राइमोर्डियल प्रिवेंशन. मैं जो पीजीआर है उनसे पूछूंगा कि कोई आप में से एक बताए कि इनमें फर्क क्या है प्राइमरी और प्राइमोर्डियल. व्हाट इज द डिफरेंस. और कहते हैं आज प्रिंसिपल साहब मुझे बता रहे थे कि अभी मिनिस्टर हेल्थ आ रहे हैं चीफ गेस्ट हमारे दोस्त भी हैं बहुत और कि वो उनसे मांगेंगे कि कैथ लैब लगा दी जाए जो DHQ टीचिंग हॉस्पिटल है गुजरावाला का. तो व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन प्राइमरी एंड प्राइमोर्डियल. एनीवे यार पूछोगे नहीं तो सीखोगे. मैंने नहीं आगे चलना जब तक कोई बताएगा. तारिक साहब ने नहीं बताया ही इज नॉट अ पीजीआर. यस वेरी गुड. क्या नाम है आपका एंड यू आर गैस्ट्रोएंटेरोलॉजी. आपने ऐसे ही इतने जबरदस्त बंदे को रोक दिया गैस्ट्रोएंटेरोलॉजी में. मैं वहां बैठा सोच रहा था अगर इरफान गैस्ट्रोएंटेरोलॉजी में होता तो इस वक्त लाहौर में ये रूल कर रहा अभी तो सुला ही रहा है. एक्सीलेंट.
प्राइमरी प्रिवेंशन इज दैट यू टैकल द रिस्क फैक्टर्स ताकि डिजीज ना हो, जैसे हाइपरटेंशन है, डायबिटीज है और ओबेसिटी है, ये आप टैकल करें ताकि हार्ट अटैक ना आ जाए, फालज ना आ जाए। प्राइमोर्डियल इज के रिस्क फैक्टर ही ना आए, हाइपरटेंशन ही ना हो, ओबेसिटी ही ना हो, डिसलिपिडीमिया ना हो, रिस्क फैक्टर ही ना बने। सो रिमेंबर primary is that to tackle the risk factors so that the disease does not occur. Primordial is that you don't allow the risk factors to develop. Well done. तुमने 1000 रुपया लेना मेरे से अभी इनाम के तौर। So lifestyle medicine is the latest in thing. और मरीज is at the center and it is also the oldest thing. ये ऐसी चीज है कि ये oldest भी है। पहले जब मैंने इलाज होना शुरू हुआ हिपोक्रेटिस और वेबरस और एविसीना, ये लोग जो इलाज करते थे ये सिर्फ इलाज नहीं करते थे, ये फिलोसफर भी थे, ये थिंकर भी थे, ये मैथमेटिशियन भी थे, दे वुड डू एवरीथिंग, ये जस्टिस और लॉ भी पढ़ाते थे। तो अब भी यही है लेटेस्ट इन थिंग कि आप हेल्थ रिलेटेड सारे काम अब आपने करने हैं एज अ फिजिशियन। यस्टरडे अ पेशेंट केम टू मी हु हैज बीन टू एन ऑस्टियोपैथ इन लाहौर, शी इज अ स्पेनिश लेडी पार्किंसनिज्म की, और उसने मुझे आकर पूछा कि कैसा है, मैंने कहा बहुत अच्छा। अगले दिन एक मरीज मेरे पास आया और उसको गुर्दे की पथरी थी 2 हफ्ते पहले, मैंने कहा इसका होम्योपैथी में भी इलाज है, बर्बरीन एक है, तो आप एक किसी अच्छे होम्योपैथ। So in America this is called alternate, पहले फिर complementary, पहले alternative कहते थे कि ये alternate है, फिर complementary कि ये complement करते हैं, अब latest नाम इसका हो गया integrative। So you have to become physicians who provide integrative care, उसमें जो भी लगे लगाएं। मेरे पास लोग आते हैं कि हमें दवाई के बगैर इलाज, तो मैं कहता हूं कि इसका इलाज आप दम दरूद से भी करवा सकते हैं, वो बगैर दवाई के। और देयर इज अ गाय इन अमेरिका हु सेज कि इफ यू मेडिटेट, ही हैज प्रूवन दैट द लेंथ ऑफ द टेलोमेयर ऑफ द क्रोमोसोम इज एनहांस्ड, व्हिच इज एंटी एजिंग, व्हिच इज एंटी कैंसर, एंड इट इज आल्सो एंटी डायबिटीज एंड एंटी हाइपरटेंसिव। तो सिर्फ मेडिटेशन कैन बी हेल्प, तो आपने इंटेग्रेटिव केयर करनी है। यहाँ पे मैं ये कहूँगा कि अभी थोड़े दिन पहले कितने टाइम होंगे, 5 मिनट और, वो थैंक यू सो मच, आई एम सो प्लीज बाय योर जेस्चर, थैंक यू। अच्छा, तो रॉयल कॉलेज ऑफ फिजिशियन लंदन के लोग आए हुए, तो मैंने कहा कि जब मैं इंग्लैंड गया मैंने 2 बातें बड़ी सीखी वहाँ पर, एक कि वहाँ पे ये था कि सी वन डू वन टीच वन। मैंने रूमेटोलॉजी में काम करना शुरू किया तो मेरे कंसल्टेंट ने एक पेशेंट को जॉइंट इंजेक्शन लगाया और उसने फिर कहा सिस्टर को, सिस्टर मार्गरेट थी, कि ये अगला स्टाफ लगाया और वो चला गया नीचे, कहता है जो स्टक शाउट। हम जब वापस आए तो यहाँ मैंने एंडोस्कोपी सीखने की कोशिश की, तो अगले दिन जो मेरा सीनियर रजिस्ट्रार था, मैं असिस्टेंट प्रोफेसर लगा, उसको प्रोफेसर साहब ने बुला लिया, यार वो स्टाफ सिखा रहे हैं पागल, वो एंडोस्कोप रात की पहले। फिर हुआ ये कि हमने सीखना तो था ही किसी ना किसी तरह, तो हमने एक जो अपना खसूसी बंदा है वो प्रोफेसर के कमरे के बाहर एक एंडोस्कोपी स्पीच के बाद रखते थे और शुरू हो जाते थे, उधर से वो इशारा करता था कि प्रोफेसर साहब आ रहे हैं, और वो प्रोफेसर साहब से ज़्यादा खतरनाक था सदीक, जो उनका बहरा था कि भाई उसने खबरें ले ली होती। फिर हमें पता चला कि सदीक को खुश रखना कितना। तो ये था वहाँ सी वन डू वन टीच वन। और दूसरी चीज जो सीखी अंग्रेजों से वो एरिस्टोटल ने बड़ी जबरदस्त कही, इट इज अ साइन ऑफ एजुकेटेड माइंड टू एंटरटेन अ थॉट विदाउट एक्सेप्टिंग इट।
ये मेल बहुत अच्छा करता है, ये एंटरटेन भी कर लेता है और जरूरी नहीं कर पाए, और हमारी तरह नहीं है कि हम अगर एक्सेप्ट ही नहीं करते तो मारने लग जाते हैं। जैसे आजकल पीटीआई और पीएमएल एनवायरो की बहस होती है तो वेरी सून इट बिकम्स वेरी वायलेंट। ये वर्ल्ड इज ग्रोइंग ओल्ड, ये जापान की बात सर आपने की थी, जापान इज द ओल्डेस्ट पॉपुलेशन, 25% लोग 65 साल या उससे ज्यादा हैं, 25, और 2040 में 40% हो जाएगी। तो डेमोग्राफिक्स आर चेंजिंग सो यू हैव टू चेंज ऑल्सो। ये मैं सुपर एजेस को यहाँ पे निकाल रहा हूँ, हमने पाकिस्तान, हमने डेफिनेशन चेंज की थी अभी उसी कॉन्फ्रेंस में, DSIM की, लोग आए थे सारी दुनिया से और वो बैठे थे और हमने कहा था फॉर पाकिस्तान 75 ईयर्स और मोर विद फैकल्टीज मच यंगर। तो ये लाइफस्टाइल चेंजेस की वजह से हो सकता है कि आप जिंदा भी रहें और बीमार भी हों। ये जो छह चीज़ें हैं ये इम्पोर्टेंट हैं, और एक हार्वर्ड की स्टडी है बहुत लंबी जिसमें उन्होंने कहा कि ये चीज़ें आप अपनाएंगे तो आप सेहतमंद जिंदगी गुजार सकते हैं। एक्टिव सोशलाइज, प्लांट बेस्ड डाइट एंड वेट एंड वेस्ट, रेस्टोरेटिव स्लीप, सर जस्ट हाईलाइटेड द इम्पोर्टेंस, और स्ट्रेस मैनेजमेंट एंड अवॉइड रिस्की एंड टॉक्सिक सब्सटेंस। तो अवॉइड, मैं उधर बैठा था तो वो आया कि क्विट स्मोकिंग, तो मैंने कहा क्विट करने के लिए तो पहले फिर शुरू करनी पड़ेगी, तो शाहदाना ने कहा कि नहीं फिर अवॉइड। ब्रेन का भी यही है कि यूज इट और लूज इट, तो देयर इज नो अपर लिमिट। मैं तो लोगों को कहता हूँ मिडल एज स्टार्ट्स एट द एज ऑफ 60 एंड देन गोज अप टू अ वेरिएबल पीरियड ऑफ 15, 20 और 25। सो मिडल एज अभी हमारी शुरू हुई है तो अभी हमें कोई लंबे लंबे प्रोग्राम, जब मैं रिटायर हुआ तो 2-4 हफ्ते मेरे दिन में शेर आता रहा, जाता हूँ दागे हसरते हस्ती लिए हुए, जाता हूँ दागे हसरते हस्ती लिए हुए, हूँ शमाए कुश्ता दर पूरे महफिल निकला। कि मैं तो अब जा रहा हूँ और मेरी अभी भी जो डिज़ायर थी वो आज फुलफिल्ड है, तो ये ऐसा कुछ नहीं है। एट 60 आई एम लुकिंग फॉर पार्टनर्स टू स्टार्ट अ न्यू प्रोजेक्ट। वो पहले सेल्फ अबंडेंट है, तो ये छह चीजें आपको पहले पता चल गई, उसमें 2 चीजें ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एडल्ट स्क्रीनिंग एंड इम्यूनाइजेशन। स्क्रीनिंग किसकी करनी है? हाई ब्लड प्रेशर की, ब्लड शुगर की। पाकिस्तान में ब्लड प्रेशर का प्रेवलेंस अमंग एडल्ट्स इज 45%। अगर अमेरिकन हार्ट एसोसिएशन की कट ऑफ वैल्यू ली जाए 130/80 अकॉर्डिंग टू दैट इज हाइपरटेंशन। रेज योर हैंड इफ यू हैव हैड योर ब्लड प्रेशर चेक इन लास्ट 1 ईयर, रेज योर हैंड इफ यू हैव हैड योर ब्लड प्रेशर चेक इन लास्ट 1 ईयर। 90% ऑफ पीपल आर नॉट ट्रीटेड, 50% आर अनअवेयर कि उनको हाइपरटेंशन। तो स्क्रीनिंग अपनी करें और भी चीज़ों की करनी है। इम्यूनाइजेशन वो हार्वर्ड स्टडी है, बहुत लंबी स्टडी है जिसमें देखा कि वो लोग जो 50 साल के साथ थे 80 साल तक जिंदा रहे, उनमें स्मोकिंग क्विट करना इतना इम्पोर्टेंट नहीं था, एक्सरसाइज इतनी इम्पोर्टेंट नहीं थी। उसमें जो 5th नंबर पे इम्पोर्टेंस थी वो थी इम्यूनाइजेशन फॉर फ्लू एंड नमोनिया। रेज योर हैंड इफ यू गेट अ फ्लू वैक्सीन एवरी ईयर, फ्लू वैक्सीन एवरी ईयर। ये देखिए अगली चेयर वाली कितने समझदार, पीछे वालों को भी समझदार होना चाहिए। यू गेट अ फ्लू वैक्सीन एंड नमोनिया वैक्सीन वेरी डिकेटेड, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट। और नंबर 2 था सोशल कनेक्टेडनेस, और नंबर 1 था हैविंग ए गुड फ्रेंड और अ स्पाउस और अ रिलेशन। ये इंपॉर्टेंट चीज है। ये 6 पिलर हैं, न्यूट्रिशन, एक्सरसाइज, स्लीप, सोशल कनेक्टेडनेस, अवॉइडिंग रिस्क एंड बस स्ट्रेस, स्ट्रेस नहीं होना चाहिए। वो उन्होंने सवाल पूछा कि कौन है जिसको स्ट्रेस 24 घंटे
नहीं होता, ऐसा कोई नहीं है, होना चाहिए, अगर नहीं है तो आप नॉर्मल लें, लेकिन इट शुड नॉट कॉम्प्रोमाइज योर हेल्थ, इट शुड नॉट, गुस्सा आना बहुत जरूरी है और इसी तरह प्यार आना भी बहुत जरूरी है और दोनों ढंग के आने चाहिए. तो स्क्रीनिंग और इम्यूनाइजेशन एटीट्यूड मीनिंगफुल फेथ बेस्ड लिविंग. इट हैज बीन फाउंड कंसिस्टेंटली कि जो लोग ज्यादा देर जिंदा रहते हैं, हेल्दियर रहते हैं, वो यूजली दे प्रैक्टिस सम रिलीजन और फेथ. और जरूरी नहीं है रिलीजन हो, सिर्फ फेथ होना चाहिए, ईमान, बिलीफ कि ये मैं कर सकता हूँ और ये मैं करूँगा, और फिर हर चीज आपके साथ शामिल हो जाती है और आप वो कर लो. और होम्योस्टेसिस, दिस वर्ड वॉज कॉइंड बाय वाल्टर कैनन और उसने लिखी थी बुक द बॉडी विजडम. इट वॉज पब्लिश्ड इन 1930. उसने कहा ह्यूमंस हैव दिस ग्रेट, ही वाज अ फिजियोलॉजिस्ट, ग्रेट कैपेसिटी टू मेंटेन देयर इंटरनल एनवायरनमेंट विद इन अ वेरी नैरो लिमिट. और ये हमारे अंदर, अल्लाह ताला ऐसे ही नहीं कह देता कि कुरान में कि जो मैंने बीमारी उतारी उसका शिफा जो उतारी, वो शिफा आपके अंदर है. All you have to do is dig it up. वो अपने अंदर से निकाल रहे हैं, अपना पैशन खुद तलाश कर, अपने मन में डूब कर बाजा सुरागे सुन, that is inside. वो सुल्तान बाबू का है, ए तन रब सच्चे दा हुजरा, विच पा फकीरा जाती, ना कर मिन्नत ख्वाज खिजर दी, तेरे अंदर आ भाई आती. So everything, the secret is inside you, you have to reflect. ये जो है ये मैंने आपको एक ही जगह पे कर दिया. Nutrition, exercise, stress management, sleep, social connectedness, avoid risky substances, adult screening, adult vaccination, homeostasis, and faith-based meaningful living. So integrative medicine is truly holistic. It is all inclusive, accepted, and life is a journey and not a destination. 80 साल का होने का इंतजार ना करें, 60 साल का होने का इंतजार ना करें. तो अभी से फुली अपने आप को लिव करें. और फैज के इस शेर के साथ मैं एंड करूँगा. फैज थी राह सर बसर मंजिल, हम जहाँ पहुँचे कामयाब आए. सो यू हैव टू फील लाइक दैट एंड दैट इज इट. थैंक यू. Now it is up to me to make the comments, and before I make the comment as the chair of the session, I would request Professor Shandana Tariq, she is Professor of Medicine and co-chair for this session at King Edward Medical University, to make the comments and then I'll conclude the session. Sir, aapki talks are related for Sharif. Yes, sir. You said yes, you can get a full life, long life, so at least once also to practice. No. I did not say that. That is putting words in my mouth. I said a good friend, which can be a spouse. More than what will that? ये minimum है. ये जो guidelines होती हैं, ये minimum को highlight करती हैं. ना वेख परंगा चोपड़ियाँ. के ना पर जा अपना जी तो रुकी सुखी था ये ठंडा पानी. अब सब एक ग्रेटिट्यूड वाला लफ्ज आप इस मिस कर रहे हैं आज. ग्रेटिट्यूड यू ऑलवेज मेंशन दैट. Thank you so much, Dr. Asif, for inviting us here, and it's always